अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आप लोगों से बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो कि चिकन कप्सा पुलाव है और इसके साथ जो है वो मंदी सॉस की रेसिपी शेयर करूँगी। तो अगर आप न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आज की वीडियो कैसी लगी।